दिन में तू ना हो वो दिन ही नहीं, जिस जीवन में तू ना वो जीवन नहीं। भजन संहिता 18 अध्याय का 16 वचन। उसने ऊपर से हाथ बढ़ाकर मुझे थाम लिया और गहरे जल में से खींच लिया। जो गहराई जल में तड़प रहा है, पछता रहा है, उनको परमेश्वर यीशु मसीह ऊपर उठाता है। आज परमेश्वर कहता है, जो मनुष्य पछताता है गहराई जल में, यानी ऊपर आने के लिए कोई रास्ता नहीं है, इधर उधर भटक रहा, कौन सहायता करेगा? उस वक्त प्रभु हाथ पकड़ के उस गहराई जल जैसे उस मुसीबतों से ऊपर उठा के रक्षा करने वाला है प्रभु यीशु। जो मनुष्य खुद से निकल नहीं सकता है, गहराई जल में वो तड़प रहा है, उस प्रकार के मनुष्य की चिल्लाहट यहाँ पर वचन के रूप में है, प्रभु मुझे गहराई जल से उठा के रक्षा करता है। जब एक मनुष्य को गर्दन से भी ऊपर पानियां बह जाता है, उस वक्त उसका पैर जमीन में टिकेगा नहीं, यानी उस जल के नीचे टिकेगा नहीं। वो उसको अभी पछतावा करना ही पड़ेगा, चिल्लाना पड़ेगा, इधर उधर बाहें दाहें सहायता नहीं है। एक ही मार्ग है, एक ही माध्यम है, एक ही रास्ता, ऊपर से कोई आके उनका सिर को पकड़ के ऊपर उठाने से वो नीचे आगे बाहर निकल सकता। मेरे प्यारों, वैसे ही आज हमारे हालत हो सकता है, इधर उधर कहीं सहायता नहीं है, समस्या ऊपर बढ़ चुकी है, जल कनाई ऊपर बह रहा है, जमीन में पैर ठीक नहीं रहा है, क्या करेंगे? सिर के ऊपर से भी पानी बहने का मतलब इतना संघर्ष ऊपर से जा रहा है, जितना मुसीबतें हैं। आपने कुछ बातें सोचा लेकिन आपको विरोध लोग आ गए हैं, समस्या अभी हमारे हाथ से निकल चुका है, अभी कोई फायदा नहीं है, ऐसे हालातों में आ गए, शर्मिंदा होना पड़ रहा, सिर झुक के चलना पड़ता है और कोई भी सहायता नहीं है। उस वक्त में दुहाई दे रहे, उस वक्त में हम चिल्ला रहे हैं, हे प्रभु मुझे तू ही उठाना पड़ेगा, हे प्रभु तू ही मुझे रक्षा करना पड़ेगा। प्रभु यीशु मसीह वहां पर आके हमारे हाथों को थामने वाला, जहां आपकी समस्या बढ़ चुकी थी, जहां आपको निंदा अपमान को सहना पड़ता था, जहां आपको सिर को झुकना पड़ता था, जहां पर आंसू बहाना पड़ता था, जहां लोगों को निंदा अपमान को सहना पड़ता था, उसी जहां में परमेश्वर आपकी हाथ को पकड़ के ऊंचे स्थान में रखेगा। जो लोग आपको निंदा मजाक किए थे, जो अपमान किए थे, उनके सामने परमेश्वर आपके सिर को ऊंचा करके आपके नाम को बड़ाई करने वाले, आपको जल से परमेश्वर उठा के रक्षा करने वाला परमेश्वर है। हालेलुया, हालेलुया।